फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को एक ऐसी अनुभूत औषधि के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका काम कफ रोग पर बहुत ही उत्तम होता है। ये कफ रोग की परीक्षित औषधि है। कैसा भी कफ का विकार हो, इसके सेवन से आपको तुरंत लाभ मिलेगा। ये एकदम परीक्षित औषधि है। इसका प्रयोग हम श्वास, खांसी, जुकाम, गले में कफ लिपटा हुआ सा मालूम होना, गले में कफ का सूखना और तीव्र जुकाम जिस समय हो उस समय भी इसका बहुत अच्छा वर्क होता है। तो इसको हम एक चुटकी की मात्रा में सेवन करते हैं। इसकी मात्रा थोड़ा कम रखनी चाहिए और मात्रा का विशेष ध्यान देना होगा। एक चुटकी यानी लगभग चौथाई ग्राम। एक चुटकी का मतलब होता है चौथाई ग्राम लगभग, यानी चम्मच से लगभग इतनी मात्रा में, इतना आप एक खुराक में इतना आप ले सकते हैं, बस इससे अधिक नहीं। तो इसमें हम आपको आज जो बताने जा रहे हैं इसके मुख्य घटक क्या हैं ये आप जान लीजिए। तो इसके मुख्य घटक में आप ये जो देख रहे हैं, पहला घटक हम जो लिए हैं ये काली मिर्च चूर्ण। ये क्या है? काली मिर्च चूर्ण है। ये हम पाउडर बना कर रख लिए हैं इसको। ऐसे आप भी पाउडर बना के रख लेंगे। और ये जो देख रहे हैं आप, ये मिश्री चूर्ण है। ये मिश्री चूर्ण है। इसको भी आप खड़ी वाली मिश्री, जो ढोंका वाली मिश्री होती है, धागा वाली मिश्री जिसे आप कहते हैं, उसको आप लेंगे, वो ज़्यादा उत्तम होती है। हाँ, किसी विशेष परिस्थिति में आप अगर मौके पर मिश्री नहीं मिल पा रही तो आप चीनी का भी प्रयोग कर सकते हैं। वैसे जहाँ तक हो उसके आप मिश्री का प्रयोग करें तो अति उत्तम होगा। तो आप ध्यान रहे कि बराबर मात्रा में जितना आप ये काली मिर्च का चूर्ण लेंगे, जितनी मात्रा में, जैसे आप 25 ml अगर इसको लेते हैं या 25 ग्राम इसको लेते हैं तो आप 25 ग्राम ही इसको लेंगे। या अगर 50 ग्राम काली मिर्च चूर्ण लेते हैं तो 50 ही ग्राम आप ये मिश्री चूर्ण लेंगे। और कुछ नहीं करना है, इसमें बहुत सारा इसका उपाय है। आप केवल दोनों को एक साथ मिला दीजिए। आप जैसे मान लीजिए हम आपको दिखा दे रहे हैं, ये देखिए यहाँ तो हम ऐसे आपको मात्रा दिखा दे रहे हैं, जैसे आप देख रहे हैं इतनी मात्रा। अब अगर आप इतनी मात्रा लेते हैं, लगभग आपका चौथाई चम्मच बन गया। तो चौथाई चम्मच अगर आप काली मिर्च चूर्ण लेते हैं तो इतना ही आपको ये मिश्री चूर्ण भी आपको चौथाई चम्मच ही लेना है। ये देख रहे हैं आपका ये भी चौथाई चम्मच ही है। तो आप दोनों को समान मात्रा में लेंगे, बस यही ध्यान देना है। सावधानी इसमें यही है कि आप दोनों को समान मात्रा में लेंगे। जब दोनों को समान मात्रा में लेंगे तो इसका वर्क बहुत ही उत्तम होगा। और इसके सेवन की विधि क्या है ये भी आप जान लीजिए। इसको आप रात को सोते समय और सुबह खाली पेट शहद में मिलाकर चाट लीजिए। जैसे आप ये मिला लिए, ये दोनों को आप मिला लिए, इकट्ठा कर लिए, इतना मिलाइए कि माने एक में मिल जाए सब। ये देखिए, इसको पूर्ण रूप से आप मिला लीजिए। जब ये पूर्ण रूप से मिल जाता है तो इसको आप एक शीशी में, अच्छी शीशी में आप रखिए ताकि उसमें नमी न प्रवेश करे। नमी प्रवेश करेगी तो बेकार हो जाएगा, ये इसमें विकृति आ जाएगी। इसलिए इसको आप किसी शीशी में रखिए। तो इसकी देखिए, इसकी मात्रा भी वही चौथाई चम्मच, 1/4 टी स्पून फुल। तो आप देखें ये मात्रा जो है आपकी चौथाई चम्मच है। वैसे बल के अनुसार इसका सेवन करें। अगर आप हृष्ट पुष्ट हैं, स्वास्थ्य आपका अच्छा है,
तो आप इतना सेवन कर सकते हैं। अगर थोड़ा आपका स्वास्थ्य कमज़ोर है तो इसे कम मात्रा सेवन करें और इसको शहद के साथ, शहद में मिला लें इसको और इसको चाट लें। सुबह खाली पेट दतवन करने के बाद खाली पेट इसको चाट लीजिए। रात को सोने के बाद, वो खाने के बाद, खाना खाइए, बिस्तर पर जाइए। खाना खाने के आधे घंटे बाद, तुरंत नहीं। दवा को तुरंत कभी भी नहीं, कोई भी दवा हो तुरंत नहीं सेवन करना चाहिए। इसलिए भोजन के आधे घंटे बाद आप इसको शहद में मिला के चाटिए और मात्रा केवल इतनी ही, 1/4 टीस्पून, यानी 1/4 चाय के चम्मच के बराबर आपको मात्रा लेनी है। तो वैसे भी अगर आपको श्वास का वेग ज़्यादा बढ़ जाता है या खांसी आपको बहुत तेज़ आने लगती है तो आप क्या करेंगे? बस कुछ नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा वेग से आ रही है तो आप तुरंत एक चुटकी, जैसे आप चुटकी से इस तरह उठाएंगे, एक चुटकी, इतना एक चुटकी आप उठा लीजिए, उठा के आप मुंह में डाल लीजिए। स्वादिष्ट भी होता है, इसका स्वाद भी अच्छा होता है। तो इसको आप एक चुटकी मुंह में डाल लीजिए, देखिए तत्काल आपको आराम मिल जाएगा। और अगर आपको तेज़ जुकाम हो गया है, बुखार तेज़ है, फिर आपको क्या करना है? उसका भी उपाय बहुत अच्छा है। आप चौथाई चम्मच, इसके चौथाई चम्मच चूर्ण को, इतना, ये आप देख रहे हैं चौथाई चम्मच चूर्ण, चौथाई चम्मच चूर्ण को आप 500 मिलीलीटर पानी में पकाइए और लगभग 100 ग्राम, 100 ml पानी शेष रहने पर उसको आप उतार लीजिए और इसको आप चाय की तरह हल्का सा, माने बहुत गर्म ना हो, हल्का गर्म रहे, इसको आप चाय की तरह पीजिए, चुस्की लेकर पीजिए और इसके बाद आप ओढ़ के सो जाइए। कोई भी मौसम हो, XYZ मौसम कोई भी हो, आप ओढ़ के सो जाइए। देखेंगे कि आपको लगभग 15 मिनट बाद पसीना अच्छा होगा और पसीना होने से आपको तुरंत आराम मिल जाएगा, बुखार आपका उतर जाएगा, शरीर आपकी हल्की हो जाएगी। ये परीक्षित औषधि है, ये कभी खाली नहीं जाती और ये शास्त्रीय औषधि है। इसका नाम भी रखा गया है, मरीच्यादि चूर्ण के नाम से इसे जाना जाता है। इसलिए मैं ये जो भी रेमेडी पेश कर रहा हूँ आप लोगों के समक्ष, ये अनुभूत है, परीक्षित है, इसलिए बेहिचक इसका प्रयोग कीजिए। तो आप इसका बनाइए, इसका प्रयोग कीजिए, लाभ उठाइए। और बस आज इतना ही। आगे के वीडियो में पुनः हम आपके समक्ष एक अन्य अनुभूत औषध के साथ प्रस्तुत होंगे। धन्यवाद।